सो आपण देखिपे आम बर्तमान आसिक नयागढ़ में पहुँची जा सारी। सो देखु यही रास्ताटी आपणकर डिवाइडर यू ही नयागढ़ मार्केट स्टार्ट हो जाऊँगी। एपटू आप देखिले से बजार इंडिया पाखापाखि आम पहुँची जाइचु जेहेतु आम घर पटू आसलु एपटू बोलगड़ साइड्रु आसलु। सो आप देखिपारे ये नयागढ़ मार्केट रो सीधा यहाँ NH 57 खोर्धा बलांगीर रोडटा यहाँ आपणकर यहाँ देखूँ एपट साइड फुएल रहा एपट नयागढ़ पुलिस स्टेशनटा एपटू साइड रे गले आपंकर आसो एपटे आप नयागढ़ पोस्ट ऑफिस पड़ो एपटे आपणकर रहा बजेंद्र हाई स्कूल। सो आउ टिके आम आगू गलापर देखिपारे गोटे हम्स आसूची तापर आपणकर रहिबो नयागढ़ मेडिकल रहिबो मुख्य चिकित्सालय रहिबो। आपण जदि केबे भी आस्थिबे नयागढ़ मेडिकल आपण देखिबा पाइबे तापरे मार्केट आसीजो। एपटू गले आपणकर खंडपड़ा आसीबो एपट सीधा गले 10 आसे मैंने आम बर्तमान ओल्ड टाउन पाखापाखि बहुत गुड़ाए देखा पाइबे। तो फ्रंट में आप देखिपे नयागढ़ जगन्नाथ मंदिर रथ दीपटे दुईटी रथ यात्रा सरी आसला एगुड़ा सब भंगा हो आपड़ा देखिपे नयागढ़ जगन्नाथ मंदिर बहु पुरातन मंदिर। समय जदि मिले आपको आम एक्सप्लोर करवा स्टे ट्यून आगू आम देखूँ रास्ता पूरा फांका बढ़िया रास्ता आउ आज मौसमटा पूरा खचा खच मौसम बहुत ही बढ़िया पागटा। चलतु वाटरफॉल देखा देन डैम बुलिक आसवा पूरा नेचुरल जिन। सो जय जगन्नाथ दर्शक बंधु पुणी गोटे फ्रेश ब्लॉग को आपको स्वागत। सो थंबनेल देखिकी आपण मैंने जानी सारे आज आमर डेस्टिनेशनटा कौटी आमर खरा पाग ए ब्लॉगिंग गुड़ा आमर टिके आमे कम रखी थे एक्सप्लोर आमर हो पार नाला। सो एबेठू एक्सप्लोर आमर स्टार्ट हो तो चलतु आज गोटे सुंदर जगह को विजिट करने जावा। तो लाइन रे सेमती रुहतु भिडियोटी को बिना स्किप रे फास्ट टू शेष पर्यंत देखो स्टे ट्यून। वीडियो गोटे शूट करिया बहुत ही कष्ट होता है। तो रत्नगंड जावा पूर्व यही सब रास्ता को मनीष मिनिमम 3 किलोमीटर आम ये रास्तार आसलु आगे बाट डेस्टिनेशन पॉइंट अच्छी आ 1 किलोमीटर आप सेमती लाइन में रुहतु भिडियो को संपूर्ण भाव देखो बहुत गुड़ाए। In 200 meters, turn left. Take the next left. सो फाइनाली आसिक पहुँची गले से रत्नगंड वाटरफॉल रे रास्ता बहुत सारा पूरा चैलेंजिंग आसीगला। ये दिन आप आसे मैंने एपट रास्ता कम्युनिकेशन पूरा ये अच्छी पूरा रास्ता पूरा
बेकार रोड पूरा माटी रोड पूरा कचड़ा रोड आसवाटा बड़ चैलेंजिंग हो पार। तो रत्नगंड वाटरफॉल आप देखिपे पानी एवं स्लो आसूँ तेज आसुनी किंतु पानी जमा हो जाऊँगी। सो देखु जेहेतु आसीचे एत परिश्रम करी पानी आसुबा न आसु सब जिन देखापी आसिले कि देखो रत्नगंड वाटरफॉल पानी ही ना। तो जल्दी जल्दी आम एठू रिटर्न जावा कहीं बहुत चैलेंजिंग हो जावाई जावाई भी बहुत चैलेंजिंग हो। सो सेमती ही लाइन रुहतु आ देखु प्रकृति को पूरा उपभोग करंतु। भाई पानी एतिक ना आसुची पानी एतिक ना अधिक अच्छी पानी जोर अच्छी उपरे हाँ ऊपर जाई हो ना जाई होनी भाई जो कष्ट जो कादुअरे आसीचु हाँ अच्छा अच्छा। सो ऊपर को जीवा दीटा फ्लोर अच्छी सो सहीटा टिके देखा। तो देखु पूरा बुट फुट सब कादुआ हो जाइए एंड देखो यहाँ रहा लास्टा तलू को जाऊँगी पानी किंतु स्टोरेज हो जाए जेहेतु वर्षा पाग तेज आसुनी जल्दी जल्दी देखिबार आउठू रिटर्न जीवार अच्छी। सो देखु एतिक ही पानी बड़ चाषरा पाइप ऊपर जाइए ना पानी आसनी पानी आसीज वर्षा तेज है पानी आसो। सो रत्नकुंड वाटरफॉल देखु पानी बहुत तेज आसा कथा कि पानी अल्प अच्छी ठीक अच्छे। नेचुराल गंता घर पूरा आउ पानी तेज नहीं से आपन को हुए तो भल न लगी पारे किंतु जेहेतु ब्लॉगिंग करार अच्छी पहाड़ देखिबार अच्छी बहुत सुंदर सुंदर आमर प्राकृतिक सौंदर्य भरपूर आमर ओडिशा नयागढ़ डिस्ट्रिक्ट ये गोटे पिकनिक स्पॉट कहले अत्युक्ति हे ना। ये जो पहाड़टी एवं जेहेतु पानी टिके तेज नहीं ना भल निश्चिंत भाव लगी था। सो आम रिटर्न पलैबा कहीं आउ दूसरा जगह जीवार भी अच्छी। सो सेमती ही भिडियोटी जदि भल लगे तो मत कमेंट निश्चिंत भाव करूँ आ भिडियो गोटे लाइक करूँ शेयर करूँ एवं सब्सक्राइब करूँ। स्टे ट्यून।